फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया था। इट्स गैस ओवन, गैस ग्रिल कह सकते हो आप। मैंने इसको अभी तक अनबॉक्स भी नहीं किया था, मैं आपके सामने दिखा रही हूँ उसको। देखिए कैसा है। मम्मी देखना ऐसे ही था क्या? ऐसे ही था। इसके ऊपर जाल है, वो है जाल। क्या बना था इसमें? ऐसे रहेगा और उसके ऊपर वो ढक्कन जाएगा। हाँ, क्या बनता है? इडली। और धीरे आंच करके बहुत देर टाइम लगता है ये सब बनाने में। ये किस लिए दिया है? वो उसको पकड़ने के लिए। अच्छा, डंटी दिया है। लगाने के लिए दिया है। ये एक ही तरफ है, नहीं ये रहा ना, टाइट कर दे दोनों, वो भी ढीला है। पेचकस देना पापा। कुछ दीदी फिलहाल दे दो, टाइट हो जाएगा। क्या रे, तुम पेचकस हो गया हो गया। इसका नट होगा ना, नट बोल्ट हो देगा। हाँ, नट एक होगा इसके अंदर। वही नट होगा।
रख दूँ? तो गाइस ये ऐसे दिखता है, लाइक दैट। अगर आप लोग मतलब आग नहीं जला सकते हैं तो आप इसे गैस पे भी बना सकते हैं। इसका हैंडल ऐसा है, इसे ढक के बनाते हैं। दैट इज़ द ओवन। इसको गैस पे यूँ रख के, इसके ऊपर ऐसे रख के, इसके ऊपर ही आएगा। आप इसके ऊपर कुछ भी बना सकते हैं। सॉरी, लिट्टी हो गया, आपकी बाटी दाल बाटी जो होती है वो भी बना सकते हैं इसके ऊपर आप। इट्स नाइस, मतलब नो आग जलाना एंड ऑल। गैस ऑन किया, गैस पे रख दिया, इसे हीट होने दिया, उस पर बाटियाँ रख दी अपना, फिर इसको कवर कर दिया इस लेड को। दैट्स इट। जैसे आप आग पे बनाते हैं वैसे इसको बना सकते हैं। एंड इट्स ईजी, सो मच ईजी, क्योंकि आग में फिर धुआं एंड ऑल, हर कोई उस चीज़ को मतलब बर्दाश्त नहीं कर सकता ना। तो अच्छा है ये भी एक। मैं काफ़ी टाइम से सोच रही थी, मैंने इसे फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया है। आप भी इसे वहाँ से मंगा सकते हैं। अभी मैंने यूज़ नहीं किया है, इसको यूज़ करूँगी तो इसका भी मैं वीडियो बना के यूट्यूब पे डाल दूँगी। थैंक यू फॉर वॉचिंग। प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माई चैनल। बाय बाय।